हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे हम गुड़ की और ड्राई फ्रूट की मसालेदार अंदर की। इसके लिए ये लिया है मैंने गुड़, जो कि है 700 ग्राम। ये नारियल है, जिसको मैंने इस तरह से कट कर लिया है। ये काजू और बादाम है। ये मैंने वो लिया है चने का, मैं रोस्टेड चना है ये, इसके छिलके उतार लिए हैं। और ये है मूंगफली के दाने। ये है सौंफ, और ये लिए है मैंने जायफल, और ये है 5 इलायची। जायफल हम थोड़ा ही डालेंगे घिसकर। अब ये मैंने किचन क्लॉथ ले लिया है, और इसमें रखकर हम गुड़ को अच्छी तरह से क्रश कर लेंगे। इस तरह से लेकर हल्के हल्के हाथों से इसे क्रश करेंगे। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी तैयार होगी। ये देखिए, इसको मैंने इस तरह से कर लिया है। आप चाहे तो इसे काट भी सकते हैं, चाहे तो आप इसे मिक्सी जार में भी घुमा सकते हैं। मैंने तो इसे कूट लिया है। देखिए, ये सब मेरा तैयार हो गया है अब गुड़। अब मैं चूल्हे पर एक पैन रखूँगी और इसमें डालूँगी जो मैंने नारियल कट किया था। इसको हम ड्राई रोस्ट करेंगे। इसके अंदर कुछ नहीं डालेंगे, घी भी कुछ नहीं, बस ऐसे ही रोस्ट करेंगे इसको। बस 15-20 सेकंड करना है इसको रोस्ट। देखिए, अब ये रोस्ट हो गया है और इसको हम निकाल लेंगे। खुशबू इसकी बहुत अच्छी आ रही है। अब इसमें डालेंगे हम काजू और बादाम। इनको भी ड्राई रोस्ट करेंगे। और इसके अंदर डाल दिए मैंने साथ में ये सौंफ। इनको हम साथ साथ कर लेंगे। सौंफ से इसके अंदर बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा गुड़ की अंदर की में। और इनमें जो चने लिए हैं, जिनके छिलके साफ़ कर लिए थे, इसको भी इसी के साथ रोस्ट कर लेंगे। अब इसमें अच्छी सी महक आने लगी है और इनका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। अब हम इनको निकाल लेंगे। इसमें डालेंगे हम मूंगफली के दाने। मूंगफली को भी भूनेंगे। ये जब तक भूनेंगे कि इसका छिलका आसानी से उतर जाए। जितना छिलका उतर जाएगा ठीक है, और जो बचे उसमें कोई बात नहीं, उसको हम यूँ ही गुड़ के अंदर की में मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड, इसके छिलकों ने भी अपना कलर चेंज कर दिया है। और देखिए, इसका छिलका अब आसानी से उतर गया। बस इसको भी हम थोड़ी देर और करके निकाल लेंगे। हमने ये मखाने लिए थे, जो कि ये भी एक प्याली है। इनको भी हम भून लेंगे। इनको भी ऐसे ही भूनना है, इसमें ऑयल नहीं डालना। इसको इतना करना है कि इसको हम जब तोड़ेंगे तो ये आसानी से टूट जाए। बस इतनी देर हम इनको चलाएंगे। देखिए, अभी हमारे भुनने लगे हैं। अब इनमें से भी खुशबू आने लगी है। और इनको हम देखेंगे तोड़कर, जब ये आसानी से टूट जाएंगे तो हम इनको भी निकाल लेंगे। देखिए, ये भी आसानी से होगा। बस इसको भी हम निकाल लेंगे। ये मैंने 3-4 चम्मच आटा लिया है। गेहूं का जो आटा होता है घर का, नॉर्मल आटा, वो लिया है। इससे हमारी अंदर की बहुत ही अच्छी, बहुत ही खुशबूदार बनेंगी। इसको भी हमें गोल्डन होने तक भूनना है। इसमें से खुशबू आने लगेगी तो हम इसको भी निकाल लेंगे। फ्रेंड, ये हो गया, इसको भी हम निकाल लेंगे। ये हमने अब एक थाली ली है, उसमें हमने घी लगा लिया है, क्योंकि अब हम अंदर की बनानी शुरू करेंगे। देख लिया, अच्छे से इसको ग्रीस कर लिया है।
अब रखेंगे हम चूल्हे पर कढ़ाई और कढ़ाई में डालेंगे हम थोड़ा सा देसी घी। बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस बहुत थोड़ा डालना है। और इसको हम लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। चूल्हे की फ्लेम हमें तेज़ नहीं करनी है और ना ही हमें इस गुड़ के अंदर पानी डालना है। ये चीज़ें हमने जितनी भी भुनी है उन सबको हम मिक्सी जार में डालकर दरदरा पाउडर बना लेंगे। अभी हम इसके अंदर गुड़ डाल देंगे और हम इसको धीरे धीरे चलाएंगे जब तक ये मेल्ट हो जाए। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं। वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू। देखिए, इसको हम हाथ के हाथों से चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा गुड़ पूरा मेल्ट होगा। देखिए, अभी हमारा गुड़ मेल्ट हो गया। अब इसके अंदर जो हमने पाउडर बनाया है ये सब डालेंगे। इसमें चने हैं, काजू, बादाम, ये सब हम डालकर इसमें, और ये हमने जो मखाने थे उसका भी हमने दरदरा पाउडर बना लिया है, इसको डाल देंगे। और इसको इसके अंदर जो हमने नारियल करके रखा था रोस्ट, उसको भी डाल दिया है। हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। चूल्हे की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और हम इसे मिक्स करेंगे। अब जो हमने ये आटा गूंदा था 3-4 चम्मच, ये भी हमने इसके अंदर डाल दिया है। इसके अंदर हम ये थोड़े से वाइट वाले तिल डालेंगे और जो हमने इलायची थी उसको कूट लिया था मैं छिलकों के, इसको भी इसमें डाल दिया। बहुत अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और ये थोड़ा सा हम डालेंगे इसके अंदर जायफल, पूरा नहीं डालेंगे क्योंकि हमारी ड्राई फ्रूट और गुड़ की मसालेदार अंदर की है, तो हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे बस। इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और जाड़ों में ये बहुत काम करेगा। इससे हमें खांसी नज़ला सब चीज़ से ये दूर रखेगा हमें। रात को हम इसको एक पीस को 1 गिलास दूध से ले लेंगे तो हम ठंड से बचे रहेंगे। ये हमारे अंदर जो हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है, हीमोग्लोबिन की, उसको भी पूरा कर देता है और कैल्शियम की कमी को भी पूरा करेगा। पूरे जाड़ों के लिए गुड़ एक बार बना कर रख लें। बड़े हैं तो 1 पीस खाएं, बच्चे हैं तो उसको आधा पीस दें। अब देखिए हमारा जो है पूरा ये गोल गोल घूमने लगा है। अभी हमारी जमने वाली उसमें हो गया है। अब ये आसानी से जम जाएगा। चाहे आप इसे जमा लें, चाहे आप इसके लड्डू बना लें। बस हम इसे उसमें कर देंगे ट्रे में। अब इसके ऊपर हम हल्का सा घी लगाकर, बहुत थोड़ा सा घी लगाकर और थोड़े से वाइट वाले तिल डालकर देखिए ये चिकना हो गया और इसमें कितनी चमक आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, हो गया ना हमारा कितना बढ़िया गुड़ तैयार। ये हमने इसके ऊपर डाल दिए अब थोड़े से तिल, और तिल को डालकर हम ऊपर से दबा देंगे जिससे हमारे तिल भाग ऊपर को। जैसे ये ऊपर को ना आए, बस इसको सबको एक साथ कर दिया है हमने। देखिए हमारा गुड़ तैयार हो गया है। देखिए हमारी ड्राई फ्रूट वाली गुड़ की अंदर की तैयार है। हम इसकी कटिंग करेंगे। आप जैसे मर्जी ऐसे शेप में काट लीजिए। एक बार बनाकर रख लीजिए, पूरी सर्दियों काम आएगा।
बस अब थोड़ी देर हमने ये निकाल लिया है प्लेट के अंदर, और देखिए देखिए कितना बढ़िया, कितना सॉफ्ट, कितना अच्छा बनी है हमारी अंदर की।